दोस्तों बानो कुद्सिया मरहुमा एक जगह लिखती हैं कि इंसान की फितरत उसकी सरिश्त पानी की तरह है जिसमें अक्स पड़ता है। अच्छे लोगों में रहे तो अच्छी फितरत, बद लोगों में रहे तो बदी की फितरत उसमें उभर आती है। जानवरों में बसेरा गए तो जानवरों जैसी खसलत, और नेक हूँ और पुरसकून और अल्लाह के बहुत बेहतरीन इंसानों में रहे तो उनका रंग चढ़ता है। और एक और किसी दाना का कॉल भी ज़हन में आया कि जो सबसे लाइफ या ज़िंदगी उस वक़्त सबसे खूबसूरत है कि जब वो कुछ कोई ऐसा शख़्स आपकी ज़िंदगी में हो जो आप में वो खूबियाँ, खूबसूरतियाँ देख सके, जब आपको खुद ये एहसास हो रहा हो कि शायद आप सिर्फ़ कमियों, कजियों, गुनाहों और गलतियों से ही भरे पड़े हैं, आपको अपने अंदर को खूबी नज़र ना आ रही हो जो आपको मोटिवेट करे। तो वो इंसान और वो ज़िंदगी के लम्हे बहुत खूबसूरत हो जाते हैं। सोचिए, गौर कीजिएगा।